हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सरकारी नौकरी जा राधे कृष्णा। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी। तो देखिए, आज आपका टाइपिंग टेस्ट था 8/19। 8/19 का आज आपका टाइपिंग था। तो देखिए क्या टाइपिंग रिव्यू रहा आपका। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें यदि आपकी भी टाइपिंग है DSSB की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। और ये देखिए, यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखिए, प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिलेगी, प्लेलिस्ट आपकी टाइपिंग का। तो इसमें देखिए 11 वीडियो है टाइपिंग को लेकर DSSB की। तो इन वीडियो को जरूर देखें यदि आपने अभी तक नहीं देखी है वीडियो। देखिए, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था वीडियो में कि किसी भी प्रकार की कोई भी एरर की छूट नहीं है, कोई भी एरर माफ नहीं है आपका। तो आप ये देखिए, सारी वीडियो जरूर देखें, ये वाली वीडियो, ये एंड ये 3 वीडियो जरूर देखें आप। कैसे आपको अपनी स्पीड निकालनी है, यहाँ से आप देख सकते हो। तो देखिए, अब बात करें टाइपिंग का कि ये देखिए, आज आपको एक पेज मिला था। आपको हर बार ये पेज मिलेगा, उस पेज से ही आपको नोटपैड पर टाइपिंग करना है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था। नोटपैड पर टाइपिंग है आपकी। देखिए कितने स्ट्रोक आए थे आपके। देखिए, हर लाइन के आगे आपके स्ट्रोक लिखे हुए थे कि आपके इतने स्ट्रोक हो चुके हैं टोटल। तो देखिए, आज इस भाई का टाइपिंग टेस्ट था। तो देखिए, टाइपिंग टेस्ट इजी था आपका। देखिए, महाराष्ट्र इलेक्शन में प्रेसिडेंट रूल पर आया था, न्यूज़पेपर का आर्टिकल था। 2083 आपके टोटल स्ट्रोक थे जो मॉर्निंग में हुआ था आपका आज। कीबोर्ड भी चेंज आप कर सकते हो अपनी मर्जी से। यदि आपको कीबोर्ड चेंज करना तो आप चेंज करवा सकते हो। नोटपैड पे आपकी टाइपिंग थी, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था। नो स्पेशल कैरेक्टर कुछ नहीं थे आपके। नंबर्स थे वो भी कम ही थे आपके। तो देखिए, बहुत इजी आ रहा है आपका टाइपिंग टेस्ट। तो अपनी तैयारी अच्छी से करें। तो देखिए, ये इन्फॉर्मेशन से जो आपसे शेयर करनी थी। चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। थैंक यू सो मच।